दोस्तों देखो मेरे पास ना MSI का एक लैपटॉप आया था जिसका बैटरी बैकअप नहीं दे रहा था। तो कस्टमर कहना था कि भाई इसमें न्यू बैटरी लगाकर मेरे बैकअप अपग्रेड कर दो। तो मैं देखो न्यू बैटरी परचेज करके लाया हूँ और इसमें 3 से 4 घंटे की बैकअप है और 6 मंथ की वारंटी है। देखो ये न्यू बैटरी मैं अभी ख़रीद के लाया हूँ, ओरिजिनल है MSI का, और ये मैं फिट कर दिया और देखो बैटरी लैपटॉप पे ऑन हो गई और परसेंटेज भी ठीक ठाक चार्ज हो रहा है। और ये अब बैटरी पे ऑन करता हूँ। देखो ये लैपटॉप चलने लगा। किसी भी दोस्त को लैपटॉप बैटरी लगवाना हो, लैपटॉप रिपेयर करवाना हो या सेकेंड हैंड लैपटॉप लेना हो तो आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। नेहरू प्लेस, न्यू दिल्ली, और मेरा मोबाइल नंबर शो कर रहा है आपको। रिपेयरिंग से कोई रिलेटेड काम है तो आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। ओके बाय।